Now let's see some example based on conditional operators. First of all, check the given number is multiple of 2 or not. How to identify given number is multiple of such number or not? Or koi bhi number, if A is divided by B, or A B se completely divide ho raha, then is case mein remainder kya milega always? Remainder is always 0. अगर कोई भी number किसी भी given number से completely divide हो, then always remainder क्या मिलेगा? 0. किसी भी number को divide करने पर two possible remainders होंगे, either 0 or non-zero. In case of divisible or in case of multiple, remainder is 0, otherwise remainder is non-zero. Clear? For example, before discussing that example, like that. Suppose we are dividing 4. 4 को डिवाइड करने पर फर्स्ट ऑफ ऑल इस केस में नीड किसकी है? डिवीजन की और रिमाइंडर की? रिमाइंडर. तो रिमाइंडर किसके थ्रू मिलता है? इट इज प्रोवाइडेड बाय मॉड्यूलो ऑपरेटर. तो परफॉर्म क्या करें? मॉड्यूलो ऑपरेटर. एनी नंबर, लेट्स सी डिस्कसिंग सम बेसिक एग्जांपल्स रिस्पेक्ट टू 4. अगर किसी भी नंबर को 4 से डिवाइड करने पर पॉसिबल रिमाइंडर्स क्या होंगे? आइदर 0 और 1 और 2 और 3. Modulo by 4, any number divided by 4. Then इस केस में अगर किसी भी नंबर को या किसी भी वैल्यू को 4 से डिवाइड करने पर always expected remainders क्या होंगे? Either 0, 1 or 2 or 3. For example, we are dividing some numbers like 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 or something 11 or 12. First of all, 1 modulo by 4. What is the remainder? Like that. 1 is divided by 4. Then 4 is multiplied by 0. 0 multiplied by 4, result is multiply is 0. Then subtract this value from 1. 1 minus 0 is also 1. Then what is the remainder in that case? Remainder is also 1. Next one, we are concluding some logics based on that operation. First of all, we are performing all division operation, then observe some remainders. Next one, 2 divided by 4. Next time 4 ke through divide kya ho raha 2, then 4 ko again multiply karein 0 se. Therefore, multiplication must be less than numerator value. Here 0 multiplied by 4, result is also 0, the remainder is 2. Is case mein bhi remainder kya milega? Also 2. Next one, third case, 3 divided by 4, then again 0 multiplied by 4 is also 0, remainder is 3. What is the remainder in that case? Whenever 3 is divided by 4, remainder is 3. Next time 4 divided by 4, then multiply kisse karein? 1 se. 1 multiplied by 4 is 4, then subtract it from a numerator. 4 minus 4, result is 0. Finally, jab 4 ko 4 se divide kiya, to us case mein remainder kya found hua hai? Remainder is 0. Is 4, 4 ka multiple tha, 4, 4 ka divisible tha, isliye remainder kya mila us case mein? 0. Remaining cases mein non-zero value. Some similarly, some other cases, in remaining cases, whenever 5 is divided by 4, what is the remainder? 4 multiplied by 1. 1 multiplied by 4 is 4. Subtract it from a 5. Remainder is 1. In that case, 5 ko 4 se divide karne par remainder kya mila is case mein? 1. Next one, 6. 6 divided by 4. Then again, 1 multiplied by 4 is 4. Subtract it from a 6. Remainder is 2. जब 6 को 4 से डिवाइड करें तो रिमाइंडर क्या मिला इस केस में? रिमाइंडर इज 2. नेक्स्ट वन 7. 7 इज डिवाइडेड बाय 4 अगेन, देन 1 मल्टीप्लाई 4 इज 4, सबट्रैक्टेड फ्रॉम अ 7. 7 माइनस 4, रिमाइंडर इज 3. 7 को 4 से डिवाइड करने पर रिमाइंडर क्या फाउंड हो रहा है? रिमाइंडर इज 3. नेक्स्ट टाइम अगेन 8. एज यू नो 8 इज मल्टीपल ऑफ 4, देन व्हाट इज द रिमाइंडर? Remainder must be 0. Again,
फोर में मल्टीप्लाई किससे करें, जिससे मल्टीप्लीकेशन एट से छोड़ा आना चाहिए, वन से मल्टीप्लाई टू से, टू से मल्टीप्लाई करें टू मल्टीप्लाई फोर इज एट, सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम एट, एट माइनस एट इज जीरो, रिमाइंडर इज जीरो। मीन्स प्रीवियस केस में फोर क्या था, मल्टीपल, देयरफॉर रिमाइंडर क्या मिला था, जीरो। सेम एज एट क्या, एट इज ऑल्सो मल्टीपल ऑफ फोर, सिमिलरली एट के केस में रिमाइंडर क्या फाउंड हो रहा है, ऑल्सो जीरो। सिमिलरली सम रिमेनिंग केसेस लाइक अ नाइन, नाइन मॉड्यूलो बाई नाइन डिवाइड बाई फोर, अगेन इस केस में मल्टीप्लीकेशन कितनी बार होगा, टू टाइम्स, टू मल्टीप्लाई फोर इज एट, सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम नाइन, नाइन माइनस एट इज वन, व्हाट इज द रिमाइंडर, रिमाइंडर इज वन। सिमिलरली टेन, टेन के केस में रिमाइंडर क्या फाउंड होगा, टू। सिमिलरली इलेवन, रिमाइंडर इज थ्री। सिमिलरली ट्वेल्व, ट्वेल्व फोर से मल्टीप्लाई होगा, रिमाइंडर क्या मिलेगा इस केस में, जीरो। मीन्स चेक इट, हेयर फोर इज अ मल्टीपल ऑफ फोर, एट इज ऑल्सो मल्टीपल ऑफ एट, ट्वेल्व इज ऑल्सो मल्टीपल ऑफ, सॉरी एट इज अ मल्टीपल ऑफ फोर, ट्वेल्व इज मल्टीपल ऑफ फोर। मीन्स तीनों के तीनों नंबर्स कैसे थे, मल्टीपल ऑफ फोर, देयर फोर सभी केस में रिमाइंडर्स क्या मिले, जीरो जीरो। रिमेनिंग केसेस में रिमाइंडर्स क्या है, नॉन जीरो, क्लियर है। तो अगर किसी भी नंबर को डिवाइड करने से, अगर रिक्वायर्ड नंबर से डिवाइड करोगे, अगर रिक्वायर्ड नंबर से डिवाइड करने पर टू पॉसिबल केस होंगे, या तो रिमाइंडर जीरो मिलेगा या फिर नॉन जीरो। इफ रिमाइंडर इज जीरो देन नंबर इज मल्टीपल ऑफ गिवन नंबर, अदरवाइज नॉट अ मल्टीपल, दिस इज द रूल्स फॉर मल्टीपल। करंट केस में मल्टीपल किसके थ्रू चेक कर रहे हैं, फोर के मल्टीपल। सिमिलरली टू के मल्टीपल चेक करना, देन डिवाइड किससे करें नंबर को, टू से, सेम एज डिफरेंट डिफरेंट रिक्वायर्ड नंबर्स। नाउ रीड दिस एग्जाम्पल प्रॉपरली टू सॉल्व दैट एग्जाम्पल, टू चेक गिवन नंबर इज मल्टीपल ऑफ टू और नॉट। किसी भी नंबर को टू से डिवाइड करने पर पॉसिबल रिमाइंडर्स क्या होंगे, डिवाइड बाई टू, आइदर जीरो और वन, टू रिमाइंडर कभी पॉसिबल हो ही नहीं सकता, क्योंकि टू ऑलरेडी मल्टीपल है, देयरफॉर पॉसिबल रिमाइंडर्स क्या है, वन। तो आपको कॉन्सेंट्रेट क्या करना, ओनली जीरो, अगर रिमाइंडर जीरो फाउंड हो रहा देन मल्टीपल, एल्स नॉट अ मल्टीपल। देन इस केस में कंडीशन क्या होना है, फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट इज द स्टेप्स फॉर क्रिएटिंग एनी प्रोग्राम, फर्स्ट स्टेप प्रोवाइडिंग वेरिएबल डिक्लेरेशंस, हाउ मेनी वेरिएबल्स आर रिक्वायर्ड हियर, ओनली वन वेरिएबल विच इज नंबर, देयरफॉर प्रोवाइडिंग डिक्लेरेशन फॉर नंबर। मीन्स इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए रिक्वायर्ड क्या है, ओनली सिंगल इनपुट कॉल्ड एज नंबर, देन आप नंबर के बेसिस पर नंबर को टू से या रिक्वायर्ड नंबर से डिवाइड करने पर चेक करोगे मीन्स मल्टीपल है कि नहीं। नेक्स्ट वन, नंबर फर्स्ट ऑफ फाउंड क्या करना, टू चेक द गिवन नंबर इज मल्टीपल ऑफ टू और नॉट। फर्स्ट ऑफ ऑल रीडिंग इनपुट फ्रॉम अ कीबोर्ड रिगार्डिंग दिस नंबर, प्रिंट एफ सम मैसेज, एंटर रिक्वायर्ड नंबर, रीडिंग नंबर बाय यूजिंग स्कैन एफ फंक्शन, परसेंट डी एड्रेस ऑफ नंबर, देन अप्लाइंग कंडीशनल ऑपरेटर, इफ नंबर मॉड्यूलो टू, चेक द गिवन नंबर इज मल्टीपल ऑफ टू और नॉट। अगर कोई भी नंबर टू से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर क्या मिलेगा, आइदर जीरो और नॉन जीरो, इफ रिमाइंडर इज इक्वलेंट टू जीरो। कोई भी नंबर अगर टू से डिवाइड करने पर रिमाइंडर जीरो मिलता था, नंबर कैसा हुआ, मल्टीपल ऑफ टू, अदरवाइज नॉट अ मल्टीपल। चेक बेस्ड ऑन कंडीशनल ऑपरेटर डिस्प्ले, अगर एक कंडीशन ट्रू है देन कंट्रोल कहां सेंड होगा, ट्रू एक्सप्रेशन, तो ट्रू एक्सप्रेशन में डिस्प्ले करा सकते हो लाइक दैट एनी मैसेज डिस्प्ले यस, यस नंबर इज मल्टीपल, अदरवाइज इफ कंडीशन इज फॉल्स, कंडीशन फॉल्स है देन किसको चांस मिलेगा, फॉल्स एक्सप्रेशन, फॉल्स एक्सप्रेशन के अकॉर्डिंग प्रिंट करा लेंगे, प्रिंट एफ नो नंबर इज नॉट मल्टीपल, नंबर इज नॉट मल्टीपल ऑफ टू। दिस इज द फर्स्ट वे ऑफ सॉल्विंग दिस प्रॉब्लम। नेक्स्ट वन, सेम केस को राइट करने का अदर वे क्या हो सकता है, और लाइक दैट प्रिंट एफ
परसेंट एस, बिकॉज मैसेज के डिस्क्रिप्शन आइदर यस और नो मीन्स स्ट्रिंग टाइप ऑफ मैसेज. इन दैट केस अगेन कंडीशन इफ नंबर मॉड्यूलो टू इक्वल इक्वल जीरो देन राइट यस, अदरवाइज रिटर्न नो. अगेन सेम केस, प्रीवियस केसेस में प्रिंट एफ कितनी बार यूज हुआ था, ओनली टू टाइम्स, बट इन दैट केस प्रिंट एफ इज यूज ओनली वन टाइम्स. लेकिन इस केस में कंडीशन कहाँ राइट किया, प्रीवियस केस में कंडीशन कहाँ था, कंडीशनल ऑपरेटर आउटसाइड प्रिंट एफ, बट हेयर कंडीशनल एक्सप्रेशन विल बी इनसाइड प्रिंट एफ. तो प्रिंट एफ के केस में सबसे पहले एक्सप्रेशन सॉल्व होगा, कंडीशनल के केस में सबसे पहले कंडीशन टेस्ट होता है. कंडीशन के केस में टू पॉसिबल केस होंगे, आइदर कंडीशन इज ट्रू और कंडीशन इज फॉल्स. इफ कंडीशन इज ट्रू देन रिजल्ट इज यस, यस से रिप्लेस पर रिप्लेस क्या हो जाएगा, इफ कंडीशन इज ट्रू. लेट्स सी सम एग्जांपल ऑफ नंबर, नंबर लाइक 16 डिवाइडेड बाई 2, व्हाट इज द रिमाइंडर, रिमाइंडर इज 0, 0 इक्वल इक्वल 0, कंडीशन बिकम ट्रू, ट्रू है तो इस केस में रिटर्न क्या हुआ, डिस्प्ले एग्जीक्यूशन किसका हुआ, प्रिंट एफ को, मींस यस. सेम एज इन दैट केस परसेंट एस, बिफोर दैट नंबर इज 16 मॉड्यूलो बाई 2 रिमाइंडर इज 0, 0 इक्वल इक्वल 0, कंडीशन बिकम्स ट्रू, ट्रू है तो इसे एक्सप्रेशन का कंप्लीट रिजल्ट क्या रिटर्न होगा, यस. मीन्स यस सप्लाई किसके लिए हुआ है, इट इज सप्लाइड टू द प्रिंट एफ एज लाइक परसेंट एस, और मैसेज भी क्या पास हो रहा है इसे एक्सप्रेशन के अकॉर्डिंग, यस. देयरफॉर रिजल्ट इज ऑल्सो यस. देन इन प्रिंट एफ में से कोई भी एनी प्रिंट एफ यूज करना पॉसिबल होगा. फाइनल दिस इज द फाइनल प्रोग्राम टू सॉल्व एबो प्रॉब्लम. क्लियर.